जाओ घर जाओ। एक्सक्यूज मी, साइड चलो। कालू क्या करूं, तुम्हारा क्या करना है बताओ। जाओ, मैं खाना बनाऊं, तुम जाओ घर में घूमो, जाओ उसके साथ खेलो। बस कर, बहुत देर से खेल लिया, दिमाग खराब कर दिया तुमने बिल्कुल। चलो बस बस बंद हो गया, चलो चलो, नहीं नहीं चलो चलो। हाँ हाँ बंद कर, कालू बक। अब ये तुम कहाँ से आ गए? तुम भी बस, सब लोग तुम लोग यही पीछे लगे हो, ये इधर से, ये दीवार से पीछे से कूदे रहे, बस सब लोग कूदे रहो, कभी ये कूदें कभी, बस यही काम है मेरे पास। बस चलो भागो, हो गया, चलो बाय। आज का ब्लॉग खत्म करते हैं।